हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू न्यू अनदर वीडियो। दोस्तों आज का वीडियो हमारी जो हीरो HF डिलक्स BS6 बाइक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये FI बाइक है। और यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, सबसे पहले बाइक हमारी 30,409 पॉइंट कुछ किलोमीटर चली है। तो इसके अंदर से जो है कुछ साउंड आ रही है इंजन के अंदर से। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इसमें ये दिखा देता हूँ कि इसके अंदर से क्या साउंड आ रही है। तो यहाँ पर मैं जो भी आपको दिखाऊंगा बिल्कुल लाइव दिखाऊंगा। तो यहाँ पर देखिए इसके अंदर से कितनी साउंड्स आ रही है इंजन के अंदर से, देखिए। और मैं कुछ एक्सीलरेटर देता हूँ। तो यहाँ पर इसके अंदर टाइमिंग चैन और टैपिट की बहुत ज़्यादा साउंड आ रही है। तो टैपिट तो हमारी टाइट हो जाएगी, लेकिन आज मैं आपको इसमें ये दिखाऊंगा किस तरीके से हम इसके अंदर ये टाइमिंग चैन डालते हैं और कौन से वाली डालेंगे, ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो में बने रहें, वीडियो में आपको बहुत अच्छी नॉलेज मिलेगी। सो प्लीज़ अभी से इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। साथ ही दोस्तों हमारे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम को भी फॉलो करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो गाइस यहाँ पर सबसे पहले हमने इसका ऑयल वगैरह निकाल लेना है, क्योंकि मैं इसकी सर्विस भी कर रहा हूँ, देख सकते हैं। ठीक है, मैंने इसकी सर्विस भी करनी है और इसमें टाइमिंग चैन भी डालनी है। तो सबसे पहले हम इसके इंजन ऑयल को निकाल लेते हैं। तो इंजन ऑयल इसका देख सकते हैं, इंजन ऑयल इसमें पूरा है। तो चलिए अब हम पहले इसको खोलते हैं यहाँ से। तो यहाँ पर सबसे पहले आपने इसकी साइड प्लेट को ओपन कर लेना है। उधर एक 10 mm का बोल्ट होता है। तो यहाँ पर थोड़ा घुमाना इसको। यहाँ पर देखिए टाइमिंग चैन कितनी लूज है, देखिए मैं आपको दिखा दूँ। देखिए बिल्कुल नीचे पड़ी हुई है, काफ़ी लूज है। तो अब इसके बाद हम इस कवर को खोलते हैं। ऑयल इसमें पूरा निकला है, देख सकते हैं। तो इसके बाद आपके पास एक इम्पैक्ट रेंच होनी चाहिए। ये मेरे पास इंगो कंपनी की है, मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। तो इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ये बहुत ही बेस्ट इम्पैक्ट रेंच है। तो यहाँ पर जो इसके बोल्ट होते हैं, यहाँ पर आप इनको चेक कर लें। अगर कोई आपको छोटा लगता है तो आप इनको चेक कर सकते हैं। वैसे ये तकरीबन सभी बराबर हैं, देख सकते हैं ये बराबर हैं। तो इसके बाद अब आपने यहाँ पर इस कवर को ओपन करना है। तो आपने यहाँ पर कुछ हीट करना है। तो यहाँ पर कई बार जो पैकिंग होता है वो ठीक भी रहता है या कई बार फट भी जाता है। तो ये फट चुका है, कोई बात नहीं, इसे हम बाद में चेंज कर देंगे। मैं इसको साइड में उतार लेता हूँ ताकि आपको यहाँ पर अच्छे से दिखा सकूँ। तो इनके अंदर यहाँ पर ये बड़ा अल्टरनेटर आता है जो आर्मेचर कॉइल है, ताकि यहाँ पर इसको एकदम प्रॉपर सप्लाई मिल जाए, जो इसका रेक्टिफायर होता है। तो इनकी लाइट वगैरह भी एकदम यहाँ पर ये फुल जलती है। तो यहाँ पर आपके पास 17 mm की सॉकेट होनी चाहिए। इससे हमने यहाँ पर लगाया और ये इसने तुरंत इस बोल्ट को खोल दिया और टाइट भी ये आसानी से कर देता है। मैं दिखाता हूँ आपको। यहाँ पर ये बटन इधर प्रेस करेंगे और ये आसानी से इसको टाइट कर देता है। तो यहाँ पर ये इसी तरीके से खोल देता है। तो अगर आपने अभी तक इस गन को परचेज़ नहीं किया है तो प्लीज़ कर लेना, ये बहुत ही बेस्ट है। इम्पैक्ट रेंच ड्राइवर इंको कंपनी की। तो यहाँ पर ये एक मोटी वार्सल, और यहाँ पर जो हमारे पास ये पुराना कूलर होता है सुपर स्प्लेंडर वाला, ये आपने इसमें लगाना है। इसकी चूड़ी सीधी होती है, ऐसे लगाएंगे, इसको थोड़ा घुमाएंगे
और यहाँ पर इसको पकड़ के आपने यहाँ पर हीट करना है। तो जैसे ही हीट करेंगे ये बाहर निकल के आ जाएगा, देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये इसके ऊपर काफ़ी सारे ट्रिगर होते हैं। ये जो पिकअप कॉइल होती है यहाँ पर सेंस करेगी, ठीक है। इसी के द्वारा यहाँ पर जो है हमारा इंजेक्टर वर्किंग करेगा, ठीक है। ये देख सकते हैं इसके ऊपर काफ़ी ट्रिगर हैं। ये मैग्नेट जो है ये काफ़ी अलग होता है। तो इसके ऊपर मैंने एक वीडियो भी बनाया हुआ है। अगर आपकी बाइक बार बार आपको परेशान करती है तो आप उसके अंदर जो है यहाँ पर ये कार्बोरेटर भी लगा सकते हैं। तो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसको देख सकते हैं। तो उसको मैं साइड में करता हूँ। तो अब यहाँ पर आपने करना क्या है, जो ये आगे 8 mm के बोल्ट होते हैं 2, इनको आपने यहाँ से खोल लेना है। तो मैं इसके द्वारा इनको खोल लेता हूँ। और उसके बाद जो ये 10 mm का होता है जहाँ पर ये हमारा रोलर चलता है, इसको भी आपने खोल लेना है। ये यहाँ से खुल गया। अब यहाँ पर जो ये 17 नंबर का है इसको भी आपने खोल लेना है। इसको भी हमें चेक करना है क्या यहाँ से ये ख़राब तो नहीं है। तो ये जो हमारे पास इम्पैक्ट रेंच होता है बहुत ही काम आसान कर देता है। यहाँ पर आपने क्या करना है, जो हमारा मैग्नेट होता है ना, इसको आप पहले ही यहाँ पर टाइमिंग पर सेट कर लें। तो ये क्रैंक हमारे यहाँ पर जो है ये टाइमिंग पर सेट हो गई, देखिए यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर जो हमारा ये इसका मार्क है आप देख सकते हैं, ये प्रॉपर यहाँ पर है। तो आपको यहाँ पर कवर देखने की ज़रूरत नहीं है कि यहाँ पर ये होल है, ठीक है। आपको यहाँ से पता लग जाएगा कि टी हमारा कहाँ पर है। तो हम यहाँ पर निशान लगा लेते हैं। तो हमारा जो टी बनेगा यहाँ पर बनेगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमारी क्रैंक बिल्कुल टॉप पोजीशन पर है, ठीक है। और यहाँ पर ये टाइमिंग बिल्कुल प्रॉपर है। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, अगर आपको ये लगता है, आपने पहले यहाँ पर टाइमिंग चेक कर लिया, क्रैंक हमारी बिल्कुल टॉप पर है और ये इसका निशान, ठीक है, यहाँ पर। तो आपने क्या करना है, जो इसका टी मार्क है ना यहाँ पर, ये ऐसे यहाँ पर मैंने इसमें निशान लगा लेता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर ये निशान लगा लिया, देखिए यहाँ पर ये टी मार्क है, मैंने यहाँ पर निशान लगा लिया। और यहाँ पर ये डॉट अपने इस पॉइंट के सामने है। तो यहाँ पर ये आपके लिए काम आसान हो जाएगा, क्योंकि मैं यहाँ पर जो हूँ काम जो भी बताता हूँ ना बिल्कुल प्रॉपर तरीके से बताता हूँ, जो मैं आपको बता रहा हूँ। और यहाँ पर देखिए मेरा जो ये बंदा है, जो लड़का लोग है यहाँ पर काम सीख रहे हैं। हाँ भाई कैसा है? बढ़िया है जी। ठीक तरीके से बता रहा ना? बढ़िया जी। हाँ तो देखा आपने दोस्तों, ये जो मेरे पास बंदे बैठे हैं, ये जो काम सीखते हैं, मैं इनको इसी तरीके से बता रहा हूँ। तो ये आपने बाहर निकाल लेना है। यहाँ पर जो हमारे ये बोल्ट थे 8 mm के, इनको आपने यहाँ से खोल के इस गरारी को बाहर निकाल लेना है। तो ये हमारी गरारी यहाँ से बाहर निकल गई। इसके अंदर बाकी कोई ज़्यादा अलग नहीं है। तो इसके अंदर कुछ बदलाव किए गए हैं। यहाँ पर जो इसकी क्रैंक की है, इस वाली साफ्ट है, ठीक है। यहाँ पर ये वाला पार्ट है, इसको यहाँ पर जो है मोटा किया गया है, ठीक है। पहले वाली में यहाँ पर ये पतली साफ्ट थी और ये बैरिंग जो है ये भी अलग नंबर है, ठीक है। पहले के मुकाबले यहाँ पर कुछ बदलाव है। और ये इसका रोलर है, यहाँ पर जो इससे निकला है, यहाँ पर देख सकते हैं हीरो जेन 1। और टाइमिंग चेन जो इसके अंदर से निकली है, मैं ये भी दिखा देता हूँ डायमंड की। यहाँ पर देखिए डायमंड का आप ये निशान देख सकते हैं, डायमंड की इसके अंदर से ये चेन निकली है। तो अब यहाँ पर ये जो रोलर है ना, ये इसका फिक्स किया गया है। पहले यहाँ पर जो थी, यहाँ पर एक पंप की गरारी थी। तो पंप की गरारी यहाँ पर जो है अब नहीं रही, क्योंकि उस साइड में जो है क्लच साइड में इसके पंप को फिट कर दिया गया है, जो इसका ऑयल पंप है। और यहाँ पर ये इसकी पुश राड ओके है, इसका स्प्रिंग भी ओके है। आप इसको दबा के ऐसे चेक कर लें, जैसे कि हमारे शॉकर होते हैं सस्पेंशन, वो इसी तरीके से काम करते हैं, देखिए। तो ये ओके है, ठीक है। अब यहाँ पर सबसे पहले आपने क्या करना है, ये पैकिंग फट गया है, पैकिंग को आपने यहाँ से उतार लेना है। मैं पैकिंग को यहाँ से उतार लेता हूँ। तो गाइस अब यहाँ पर हमने इसके पैकिंग को यहाँ से साफ़ कर लिया है। आपने क्या करना है, जो ये 8 mm का बोल्ट होता है, इसको भी यहाँ से टाइट कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पर इस पर भी आपने एक बार L की से यहाँ पर इसको टाइट करके देख लेना है, कभी ये लूज़ हो। और ये इसकी केम साफ्ट, ठीक है। यहाँ पर इसको भी आप एक बार बाहर निकाल के देख लें, कभी यहाँ पर ये बैरिंग वगैरह में प्रॉब्लम हो। मैं आपको चेक करा देता हूँ।
तो यहाँ पर ये हम इसके अंदर टाइमिंग चेन डालेंगे। 135 जो है इसकी MRP है, आप देख सकते हैं। और ये अभी 11/2022 की जो है मैन्युफैक्चरिंग इस पर डेट लिखी है। तो ये इसके अंदर 84 लिंक की होती है। हीरो की जो भी 100 सीसी वाली बाइक होती हैं इनके अंदर आपको 84 लिंक की टाइमिंग चेन मिलेगी। और बजाज की जो जैसे कि सिटी 100 प्लेटिनम वगैरह है या KB कैलिबर वगैरह, इनके अंदर आपको 88 लिंक की टाइमिंग चेन मिलेगी, ठीक है। और यहाँ पर ये हमारा इसका बड़ा रोलर है, इसकी MRP है 85 रुपीज़। मैन्युफैक्चरिंग डेट इस पर 9/2022। तो ये हम इसके अंदर डालने वाले हैं। यहाँ पर जो ये इसका पत्ती वाला जो टेंशनर पत्ती होती है, यहाँ पर ये इसका रोलर बिल्कुल ओके है, आप देख सकते हैं, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी ये मार्केट में वैसे अभी नहीं आए हैं। यहाँ पर मैंने अभी एजेंसी में फ़ोन किया तो वैसे भी ये ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर ये रोलर भी ठीक है। यहाँ पर जो गरारी थी पहली वाली में उसको हमें ज़रूर चेक करना पड़ता था, तो ये इसके अंदर बदलाव है। यहाँ पर ये इसकी जो पंप गरारी थी इसकी जगह यहाँ पर एक बड़ा रोलर, यहाँ पर जो इसकी शाफ्ट है इसको मोटा किया गया है। यहाँ पर 17 mm का जो है एक नट लगा दिया गया है, गरारी में बदलाव। और यहाँ पर छोटा मोटा जो बदलाव था, बाकी कुछ नहीं। और इसके बाद सिर्फ जो इसका ये मैग्नेट होता है इसमें बदलाव किया गया है, इसमें ये ट्रिगर दिए गए हैं, ठीक है। यहाँ पर और जो सेल्फ स्टार्ट वाली है उसके अंदर यहाँ पर बड़े वाला सेल्फ 1 वे दिया गया है। तो इसके अंदर हम चलिए किस तरीके से डालते हैं ये मैं आपको दिखाता हूँ, कैसे आपने टाइमिंग वगैरह करना है। तो ये इसकी केम साफ्ट है, आप देख सकते हैं। केम साफ्ट में कोई इशू नहीं है, बिल्कुल ओके है। यहाँ पर कोई दाग वगैरह भी नहीं है, देख सकते हैं, मैं आपको बिल्कुल क्लियर दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो इसके रोकर वगैरह भी सब कुछ ओके हैं। तो आपका फ़र्ज़ है इसको एक बार बाहर निकाल के चेक करना, और इसके बैरिंग को भी। तो बैरिंग वगैरह इसके सब कुछ ओके हैं, ठीक है। यहाँ पर तो चलिए मैं इसको इसमें डाल देता हूँ। यहाँ पर जो न्यूट्रल पार्ट है वो आपने आगे करना है, ऐसे ये एकदम चली जाएगी। अब यहाँ पर जो हमारी इसकी टाइमिंग चेन है इसको मैं बाहर निकाल लेता हूँ। यहाँ पर इसके अंदर से देखेंगे कौन सी निकलेगी टाइमिंग चेन। यहाँ पर इसमें से जो है ये डायमंड की ही निकली है, देख सकते हैं। डायमंड की आप ये इस पर जो इनका ये लोगो होता है देख सकते हैं। और जो पहले वाली है, मैं पहले वाली भी आपको चेक करा दूँ। यहाँ पर इसके ऊपर भी ये डायमंड का लोगो देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब मैं इसको यहाँ पर इसमें डाल लेता हूँ। सबसे पहले आपने क्या करना है, इस टाइमिंग चैन को आपने ऐसे इसमें आगे से डाल लेना है। जैसे आप यहाँ पर डालेंगे टाइमिंग चैन इधर आ जाएगी, और आपने ऐसे पकड़ के इस टाइमिंग चैन को ऐसे इसमें डाल देना है, और यहाँ पर इसके ऊपर चढ़ा देना है। अब जो हमारा इसका बड़ा रोलर होता है, ये हमारा इसका बड़ा रोलर है। तो यहाँ पर मैं इसको काट लेता हूँ। यहाँ पर एक बात और, जो हमारा ये बड़ा रोलर है, ठीक है, यहाँ पर आप हीरो लिखा हुआ देख सकते हैं, ठीक है। और जो इसका ये रोलर बोल्ट होता है ना, इसको आपने यहाँ पर ज़रूर चेक करना है। इसके अंदर हल्की सी भी प्ले नहीं होनी चाहिए। तो इसके अंदर हल्की सी भी प्ले नहीं है, और ये बिल्कुल फ्री है, देखिए, ठीक है। यहाँ पर तो इसके अंदर आपको अगर प्ले मिले तो आपने रोलर बोल्ट को भी चेंज कर देना है, क्योंकि कई बार क्या होता है आपने सब कुछ काम कर दिया और आप इसमें बोल्ट वगैरह नहीं डालते, तो ये जो रोलर होता है ना इसका, ये कुछ स्पार्किंग जैसी आवाज़ करने लगता है। इससे हमें ये लगता है कि इसके अंदर से टाइमिंग चैन की आवाज़ आ रही है। तो ये इसका जो है आपने ज़रूर चेक करना है रोलर बोल्ट। तो ये ओके है। तो आपने क्या करना है, यहाँ पर अब यहाँ पर इसमें कुछ गैप ज़्यादा अब बन गया है। तो पहले हम इसको आगे से डालते थे, लेकिन अब हमने क्या करना है, इस टाइमिंग चैन को यहाँ पर पकड़ लेना है। तो अब यहाँ पर हम इसकी टाइमिंग चैन को आगे से पकड़ लेंगे, ठीक है। आप चाहे तो यहाँ से भी डाल सकते हैं और यहाँ से भी। तो मैं इसमें यहाँ से डाल लेता हूँ, क्योंकि अब इसमें जो है काफ़ी गैप बन गया है, तो इसमें रोलर डालना आसान हो जाता है। तो आप अपनी फिंगर से इसको होल को यहाँ पर सामने कर लें। जैसे ही सामने आ जाएगा ये बोल्ट आपने इसमें लगा देना है, और आपने बोल्ट को तुरंत ही टाइट करना है। ये नहीं कभी आप सोचे इसको बाद में टाइट करें। तो यहाँ पर ये टाइट हो गया, ठीक है। अब इसके बाद आपने क्या करना है, इसको थोड़ा नीचे करना है, और जो हमारी इसकी ये टेंशनर पत्ती होती है, ठीक है, तो यहाँ पर आप इसको इसमें ऐसे लगा दें। ये ऐसे आपने इसमें लगाना है, ठीक है।
और जो इसका ये 17 नंबर का बोल्ट है, तो आपने यहाँ पर इसको इसमें लगाना है ऐसे। आप इसको हल्का ही टाइट करें क्योंकि यहाँ पर इसकी चूड़ी इतनी ज़्यादा मजबूत नहीं होती है। तो अब यहाँ पर आपने इसको टाइट कर देना है। यहाँ पर जो इसमें बटन है देखिए, यहाँ से मैं इसको दबाऊंगा ना, यहाँ पर ये ग्रीन लाइट हो गई, ये कम स्पीड में हो गई, लो में, और यहाँ पर मैं जब इस बटन को प्रेस करूँगा यहाँ पर ये फास्ट मोड में हो गई। तो यहाँ पर हम इसको नॉर्मल मोड में कर लेते हैं, यहाँ पर इसके चक्कर कम होंगे। तो आपने यहाँ पर सिर्फ एक झटका मारना है, ज़्यादा नहीं, बस ये टाइट हो गया, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर इतनी इसकी मजबूत चूड़ी नहीं है। तो यहाँ पर अब टाइमिंग चैन को आपने यहाँ पर पकड़ लेना है। तो इसके बाद हमारी जो ये इसकी स्पॉकेट होती है टाइमिंग गरारी, ठीक है, आपने कैसे इसको डालना है, यहाँ पर जो मैंने आपको बता दिया, यहाँ पर हमारा जो इसका ये मैग्नेट होता है, यहाँ पर अब इसमें निशान तो नहीं है, तो यहाँ पर आपने करना क्या है, आपने इसको इसमें डाल लेना है। क्रैंक आपकी बिल्कुल आगे टॉप पोजीशन पर होनी चाहिए। आप जैसे इसको डालेंगे, यहाँ पर जो मैंने आपको मार के दिखाया, यहाँ पर ये टी हमारा आ गया, ठीक है, जो यहाँ पर टी के आगे एक कट लगा है, यहाँ पर आ गया। अब आपने करना क्या है, यहाँ पर इस टाइमिंग चैन को ऐसे पकड़ना है, ठीक है, ऐसे आप पकड़ेंगे और जो हमारी ये स्पॉकेट होती है, यहाँ पर आप पहले ही डॉट पर कर लें। तो यहाँ पर आप ऐसे इसको जब पकड़ेंगे, ठीक है, तो आपका जो टाइमिंग होगा ना प्रॉपर आ जाएगा। एक आध जो इसका पॉइंट है वो ऊपर नीचे हो सकता है, तो आप इसको ऐसे एडजस्ट कर लें, ठीक है, ऐसे करेंगे तो ये ऊपर चला जाएगा, ऐसे करेंगे तो ये नीचे आ जाएगा, ठीक है। आप इस तरीके से इसको एडजस्ट कर लेना। और इसके बाद यहाँ पर थोड़ा आपने करना क्या है, दूसरे पेंचकस से इस टाइमिंग चैन को यहाँ पर ऐसे थोड़ा पुश करना है, ठीक है, ताकि यहाँ पर ये जो एक डबल पिन लगी है इसमें आ जाए, और इसको क्रैंक को भी आपने न्यूट्रल कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो टाइमिंग है वो प्रॉपर फिट हो गया है। मैं आपको दिखा दूँ नज़दीक से, देखिए ये हमारा इसका टाइमिंग प्रॉपर यहाँ पर आ गया, ये डॉट यहाँ पर इस कट में, ठीक है, इसकी बिल्कुल सामने। और जो हमारी क्रैंक है ये टॉप पोजीशन पर आपने कर लेनी है। और यहाँ पर मैंने जो इसका ये निशान आपको लगा के दिखाया है, ठीक है। अब यहाँ पर आपके मन में एक डाउट और रहेगा कि ये प्रॉपर है या नहीं। तो यहाँ पर देखिए ये जो इसका यहाँ पर ये निशान है ना, यहाँ पर ये, तो ये जो निशान है ये यहीं पर ही आएगा, ठीक है, जो यहाँ पर ये कट लगा है देख सकते हैं। तो ये इसके जो यहाँ पर होल में आपको यही टी यहाँ पर दिखेगा, ठीक है। तो मैंने आपको यहाँ पर शॉर्टकट तरीके से जो है यहाँ पर आसानी से दिखा दिया। तो इस तरीके से आप इसको टाइमिंग को कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ये कवर वगैरह लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इस तरीके से आप इसकी टाइमिंग को पहले ही सेट कर लें। सिर्फ यहाँ पर आपकी कैम न्यूट्रल होनी चाहिए, क्रैंक आपकी बिल्कुल आगे टॉप पोजीशन पर होनी चाहिए, ठीक है। जो हमारा पिस्टन है यहाँ पर टॉप पोजीशन पर आ जाता है, तो यहाँ पर आपको मैग्नेट डालने की भी जरूरत नहीं है। तो इस तरीके से इसका टाइमिंग हो जाता है। अब यहाँ पर जो हमारे ये 8 mm के बोल्ट होते हैं, इनको लगाकर आपने टाइट कर लेना है। तो अब हमारे यहाँ पर इसके बोल्ट लग गए हैं, इसको मैं बाहर निकाल लेता हूँ। इसके बाद आपने इसकी साइड प्लेट को लगा देना है। अब यहाँ पर ये लगाने से पहले आपने यहाँ पर चेक कर लेना है ये सब कुछ फिट है। यहाँ पर देख सकते हैं हमारा इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो अब इसके बाद जो हमारा मैग्नेट है इसको आपने यहाँ पर ऐसे लगा देना है, ठीक है। और यहाँ पर जो वार्सल है, वार्सल को आपने यहाँ पर रख लेना है। और जो इसमें ये 17 mm का नट होता है, यहाँ पर आपने इसको इसमें लगाकर टाइट कर देना है। और इसके बाद जो हमारी इम्पैक्ट रेंच गन है, यहाँ पर आपने इसको फुल मोड में कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जैसी फुल मोड में होगी आपने यहाँ पर 2 झटके मारने हैं, ज़्यादा नहीं, ठीक है, बस इससे ज़्यादा नहीं। तो ये फुल टाइट हो गया, ठीक है। यहाँ पर हमें किसी पुलर वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ी इसको रोकने के लिए। तो कोई भी नट बोल्ट होता है, मैग्नेट का हो या जैसे कि हमारा क्लच हाउसिंग, बैलेंसर वगैरह कोई भी, तो उसको ये आसानी से खोल सकती है और टाइट कर सकती है। ये बहुत ही फास्ट है। तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा, अगर आप किसी इम्पैक्ट रेंच को लेना चाह रहे हैं तो आप इसको ले सकते हैं। तो इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो हमारे हाथ जो हैं जब हम काम करते हैं यहाँ पर ये काली तो हो ही जाती है यहाँ पर, ठीक है। आप ये मत सोचना कि यहाँ से ये काली हो रही है, तो हाथ अभी गंदे होंगे तो ये काली भी होगी, गंदी भी होगी ये, ठीक है। तो चलिए अब इसके बाद हमने अगला प्रोसेस क्या करना है। यहाँ पर हमारे पास ये पैकिंग है, तो हमारे पास ये स्पेशल एक डिलक्स DS6 का मैग्नेट पैकिंग है जो बिना सेल्फ वाली है।
और जो सेल्फ वाली होती है उसका अलग होता है, ठीक है। यहाँ पर तो आपने यहाँ पर 2 डबल पिन लगा लेनी है, जो ये इसमें डबल पिन है, ताकि यहाँ पर जो हमारा ये इसका पैकिंग है ये अच्छे से यहाँ पर लगा रहे, नीचे ना गिरे। तो यहाँ पर इसको आप ऐसे लगा लेंगे यहाँ पर, तो ये ऐसे लग गया। अब इसके बाद आपने यहाँ पर जो है, जो हमारा ये कवर है, यहाँ पर थोड़ा बहुत हल्का फुल्का बॉन्ड लगा भी सकते हैं या नहीं भी लगा सकते हैं। मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि आप यहाँ पर ज़रूर लगाएं। तो यहाँ पर चलिए मैं इसको ऐसे ही फिट करूँगा, ठीक है। तो आप इसको फिट कर लें, और इसके बाद जो हमारा टाइमिंग है ना, ये भी मैं आपको चेक कराऊँगा यहाँ पर, ठीक है। आपका ये डाउट ना रहे कि यहाँ पर से गलत हो सकता है, ठीक है। तो मैं आपको ये ज़रूर चेक कराऊँगा। तो अब मैं इसको यहाँ पर लगा लेता हूँ, और ये जो इसका यहाँ पर बोल्ट लगा है, इसको खोल के आपको यहाँ पर इसका टाइमिंग चेक कराऊँगा। तो यहाँ पर आपने इसको अच्छे से सेट करके यहाँ पर आपने इसके बोल्ट लगा लेने हैं। मैं बोल्ट तो बाद में ही लगाऊंगा, पहले मैं आपको यहाँ पर जो मैंने आपको दिखाया ये मैं खोल के आपको दिखा देता हूँ। देखिए मैं आपको सामने खोल रहा हूँ इसको, ठीक है। यहाँ पर हमने कुछ नहीं अभी बदलाव किया, तो मैं दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पर ये हमारा टाइमिंग ओके है, और यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर जो हमारा टाइमिंग है ना, यहाँ पर देख सकते हैं ये प्रॉपर है। थोड़ा मैं इसको सेट कर लेता हूँ यहाँ से, तो यहाँ पर देखिए ये प्रॉपर है। शायद आपको क्लियर ना दिखे, देखिए, देखा आपने, ये यहाँ पर जो है हमने इस तरीके से इसके टाइमिंग को कर दिया। यहाँ पर जो मैंने आपको दिखाया ये निशान लगा दिया है हमने, और यहाँ पर इसके टाइमिंग को मैंने कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर पैकिंग फट चुका है, इसको आप दूसरा चेंज करेंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से हम इसके टाइमिंग को कर देते हैं। तो यहाँ पर आप ऐसे भी कर सकते हैं, या फिर जो तरीका मैंने आपको बताया उस तरीके से भी आप कर सकते हैं। आपको जो अच्छा लगे उस तरीके से कर लेना। अब यहाँ पर मैं इसके बोल्ट लगाकर इसको टाइट कर लेता हूँ। तो अब यहाँ पर इतना काम हमारा हो चुका है। इसके बाद हम इसके टैपिट चेक करेंगे। तो आपने यहाँ पर जो है इसको मैग्नेट को यहाँ पर टाइमिंग पर ही सेट कर लेना है, ठीक है। तो चलिए अब मैं इसके अंदर ऑयल डालूंगा, और इसके बाद मैं आपको स्टार्ट करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर गाइस हमने इसकी कंप्लीट फिटिंग कर दी है। अब हम अपनी बाइक को स्टार्ट देखेंगे करके। जो इसके अंदर हमने टाइमिंग चैन आपको डाल के दिखाई, जो इससे बहुत ज़्यादा साउंड आ रही थी, क्या अब भी इससे कुछ साउंड आएगी या नहीं। तो इसके अंदर से अब हल्की सी भी कोई किसी तरह की झंझनाहट की साउंड नहीं है, नहीं टाइमिंग चैन की, नहीं टैपिट की। तो यहाँ पर देखिए जो हमारी HF डीलक्स BS6 बाइक होती है, इसके अंदर आप इस तरीके से टाइमिंग चैन डाल सकते हैं। तो यहाँ पर जो मैंने आज आपको इसमें दिखा दिया डाल के, इस तरीके से आप इसके अंदर ये टाइमिंग चैन डालें। और जो मैंने आपको दिखाया इसके अंदर आप ये YS गो राइड्स ऑयल डाल सकते हैं, जो मैंने आपको इसमें दिखाया है। तो इस तरीके से दोस्तों हम जो है इसके अंदर ये टाइमिंग चैन डाल सकते हैं। हमारी हीरो HF डीलक्स बाइक हो, या फिर जैसे कि हमारी कोई भी बाइक होती है हीरो की, ठीक है, जो हमारी ये BS6 बाइक है। तो इस तरीके से आप इसके अंदर ये टाइमिंग चैन डाल सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। साथ ही हमारे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम को भी फॉलो करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सबका दिल से धन्यवाद। आप सबका दिन शुभ रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।